हरिहर किला महाराष्ट्र के नासिक शहर के पास में स्थित काफी मुश्किल ट्रैक वाला एक किला है। यहाँ पर हर किसी के जाने की बस की बात नहीं है। यहाँ पर जाने के लिए तकरीबन 80 डिग्री खड़ी पहाड़ी पर ट्रैकिंग करना पड़ता है। इस किले तक पहुँचने के उपरांत आप यहाँ पर हनुमान जी, शिव जी के छोटे प्रतिमाओं का दर्शन भी कर सकते हैं। पहाड़ी की चोटी पर स्थित इस किला के पास जाने के उपरांत यहाँ पर एक तालाब को भी देखा जा सकता है। इस किले का इतिहास 9वीं से 14वीं शताब्दी के बीच के समय का बताया जाता है। इस हरिहर किला पर कई राजाओं ने आक्रमण कर इस पर अपना साम्राज्य स्थापित किया था। यहाँ तक कि इस किला पर ब्रिटिश सेना का भी साम्राज्य स्थापित हुआ करता था। इस किले को ब्रिटिश सेना द्वारा तहस नहस करने के बारे में निर्णय लिया गया, लेकिन इसकी 80 डिग्री वाली ट्रैकिंग चढ़ाई को देखने के उपरांत इसे नष्ट करने का फैसला बदल दिया गया। इस किले इतिहास यादव वंश के राजाओं के शासनकाल के दौरान का बताया